हेलो गाइस, कैसी हो। स्वागत है आपका टेक्निकल रिज्यूम में। और आज मैंने आपके लिए एक नया ऐसा गैजेट लाया है जो कि आपको बहुत ही पसंद आएगा, क्योंकि ये है ही ऐसा। हाँ जी, आज मैंने आपके लिए एक मिनी कैमरा लाया है जो कि आपको बहुत ही पसंद आएगा, क्योंकि हम इसको घर में रख सकते हैं चोर को नज़र रखने के लिए या बच्चों को या पेट के लिए। और इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं मैंने आपके लिए लाया है। अभी हम देखेंगे, लेकिन इसका सारा क्रेडिट जो है वो अमेज़न को जाता है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। रजिस्टर नहीं करेंगे। आप रजिस्टर करना चाहते हैं तो करें, कंटिन्यू करेंगे। तो चलाने के लिए वाईफाई चालू करेंगे। बोलेंगे तो इसमें सुनाई देगा। आप चाहते हैं इसमें सुनना तो स्पीकर का पॉइंट है, आप सुन सकते हैं। इसमें स्क्रीनशॉट का है, रिकॉर्डिंग का है, रिप्ले का है, मोर है, और भी फंक्शन है। मेन ये है। आप चाहते हैं इसको वाईफाई से कनेक्ट करना, दोबारा हटा के
वाईफाई के थ्रू चल रहा है। वाईफाई से कनेक्ट है, हम कहीं से भी इसकी वीडियो देख सकते हैं। हम चाहते हैं इसको रीसेट करना, कल को पासवर्ड भूल जाएं या किसी और फ़ोन में यूज़ करना है तो इसमें रीसेट का बटन दिया हुआ है, इसको दबा के रखेंगे 10 सेकेंड। ये रीसेट हो गया, जैसा नया आता है रीसेट फैक्ट्री सेटिंग हो गई। कईयों में इसकी जगह यहाँ पे होल होता है, उसमें पिन दबानी पड़ती है, पिन साथ में देती है। दोस्तों अगर आपको ये पसंद आया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, आप वहां से जाके इसको खरीद सकते हो। थैंक्स फॉर वॉचिंग, प्लीज सब्सक्राइब।